हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको अपने फ्रिज का रिव्यू देने वाली हूँ। मेरा फ्रिज LG कन्वर्टेबल 28 लीटर का है और ये कन्वर्टेबल ड्यूल फ्रिज है। तो ये है मेरा फ्रिज का लुक। तो चलिए पहले दिखा देते हैं आपको डोर का। तो ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है LG का फ्रिज है, स्मार्ट इन्वर्टेबल कंप्रेशन वाला है। स्टेबलाइज़र वगैरह इसमें कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। 10 साल की वारंटी के साथ है। इसमें सबसे बेस्ट पार्ट है ये 3 स्टार फ्रिज है। और आप इसमें देखिए पावर गाइड सेविंग भी लगा हुआ है और इसमें जो भी इसमें दिया हुआ है सारे इसमें लिखा हुआ है गाइड वगैरह, ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से। और ये इन्वर्टर में भी बहुत अच्छी तरह से चल जाता है, बहुत ज़्यादा बिजली को एब्जॉर्ब नहीं करता है। और इस फ्रिज को लिए मुझे 6 मंथ हो चुके हैं। तो ये देखिए, और ये डूड कूलिंग भी है, बहुत ही अच्छा फ्रिज है ये। 5 से 6 लोगों के लिए बहुत ही अच्छी तरह से ये फ्रिज काम करता है। तो चलिए, ये हो गया फ्रिज के सामने की बातें, जो भी इसमें डोर में लिखा हुआ है। तो मेरा फ्रिज मैरून कलर का है और इसमें इस तरह से लिली के फ्लावर बने हुए हैं। तो चलिए फ्रिज के अंदर देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं फ्रीजर से स्टार्ट करती हूँ। तो ये देखिए, काफ़ी बड़ा फ्रिज है, ये ड्यूल फ्रिज है। आप इसको फ्रिज से फ्रीजर बना सकते हैं। अगर आपके पास बहुत सारा सामान है तो आप यहाँ पर फ्रीजर भी बना सकते हैं। तो काफ़ी स्पेस है ये। और जब हम इसको क्लीन करते हैं तो ये ऊपर का पूरा निकाल आता है और आप इसे बहुत ही अच्छी तरह से सूखे कपड़े से पोंछ सकते हैं। तो यहाँ पर आइसिंग 2 ट्रे बनाई गई हैं। ये फ्लिप अप हो जाती हैं जब इसमें आइसिंग बन जाती है तो। और बर्फ़ बहुत ही जल्दी से बन जाता है, आधे घंटे के अंदर बहुत ही आसान तरीके से इसमें बर्फ़ जम जाती है। और इसको टेम्परेचर को सही करने के लिए नीचे पावर कूल दिया गया है। और इस तरह से इसमें 2 जार दिए गए हैं, ये देखिए। इसमें आप दोनों में बहुत ही अच्छी तरह से सामान स्टोर कर सकते हैं और इसके अंदर भी आप बहुत ही अच्छी तरह से सामान स्टोर कर सकते हैं। काफ़ी स्पेसियस है ये। तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही बिग साइज़ फ्रीज़र है। तो चलिए इसको बंद कर देते हैं और नीचे देख लेते हैं। तो अब हम फ्रिज देख लेते हैं। तो ये देखिए, तो इस तरह से इसमें 3 शेल्फ दिए गए हैं। एक ऊपर का छोटे वाला है, आप इसमें दूध, दही, मट्ठा, पनीर, ये सारी चीज़ें रख सकते हैं। और ये 2 बड़ी साइज़ की दी गई हैं। और ये जो नीचे वाला बॉक्स है ना, ये काफ़ी बिग साइज़ का है। आप इसमें हफ्तों की सब्जियां स्टोर करके रख सकते हैं। कूलिंग टेम्परेचर इसका बहुत ही बेस्ट है। अगर आप इस फ्रिज को ले रहे हैं तो ज़रूर लीजिए। कूलिंग टेम्परेचर सेट करने के लिए यहाँ पर ये 2 बटन दी गई हैं, ये देखिए। एक ऊपर साइड की फ्रीजर के लिए है, आप फ्रिज को फ्रीजर ड्यूल फ्रिज कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पर फ्रिज को चिल करने के लिए टेम्परेचर दिया गया है। तो ऊपर से आप जितना कोल्ड या फिर जितना कम कोल्ड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये जो ग्रीन कलर की बीप दिख रही है आपको, तो यहाँ पर अभी मैंने मीडियम पर सेट करके रखा हुआ है। तो आप यहाँ पर फ्रिज को फ्रीजर कर सकते हैं। और ये 1-1 सेकंड के लिए दबाने से ये अच्छी तरह से टेम्परेचर बदल जाता है, ये देखिए। तो इस तरह से आप इसको दबाते जाएंगे तो ये अच्छी तरह से अपने टेम्परेचर पर आ जाएगा। तो ऊपर वाले से आप फ्रीजर का टेम्परेचर सही करेंगे और नीचे से फ्रिज का। तो अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा चिल आउट करना है आपको पानी जल्दी से, तो सुपर चिल पे आप बटन को क्लिक करिए रहिएगा तो वो आसान से चिल हो जाएगा। तो ये देखिए, और यहाँ पर भी सारे इसके इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। अगर आपको पहली बार समझ में नहीं आ रहा तो आप इसमें पढ़कर भी इस फ्रिज को बहुत ही अच्छी तरह से समझ सकते हैं। और बुकलेट भी मिलती है साथ में हमें। तो ये देखिए, यहाँ पर 2 शेल्फ दिए गए हैं। आप यहाँ पर कुछ भी सॉस के जो जैम वगैरह के बॉटल आते हैं या आप अपने मनपसंद आप यहाँ पर जो भी चाहें वो स्टोर करके रख सकते हैं। थोड़ी सी इसमें दिक्कत की बात यह है कि जो बॉटल रखने का स्पेस एरिया है वो केवल एक ही दिया गया है, क्योंकि जो सब्जी वाली बास्केट है वो बड़ी है। इसके कारण से इसमें नीचे जो शेल्फ है डोर में वो एक ही दी गई है बॉटल के लिए। तो फ्रिज के बारे में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स पर पूछ सकते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।